नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम फतेहाबाद ट्रैक्टर मंडी में आए हैं। यहाँ पे आपको नए से नए पुराने ट्रैक्टर मिल जाएंगे। कोई इनका फिक्स प्राइस नहीं है, आप यहाँ पे कम भी करवा सकते हैं। ये ट्रैक्टर देख लीजिए, यहाँ पे बहुत सारे हैं। तो जैसे हम बात करते हैं स्वराज 724 XM की 2014 मॉडल 2,75,000 रुपये इसका प्राइस है। महिंद्रा 265 DI 2007 मॉडल 4,15,000 रुपये इसका प्राइस है। सोनालिका DI 745 2008 मॉडल 2,75,000 रुपये इसका प्राइस है। SC 450 2011 मॉडल 2,55,000 रुपये। सोनालिका MM सुपर DI 60 2014 मॉडल 4,10,000 रुपये। सोनालिका DI 750 2012 मॉडल 3,60,000 रुपये। फार्म ट्रैक चैम्पियन 2006 मॉडल और 2,60,000 रुपये इसका प्राइस है। फार्म ट्रैक 60 2000 मॉडल 1,95,000 रुपये इसका प्राइस है। सोनालिका DI 60 2009 मॉडल 3,75,000 रुपये इसका प्राइस है। जॉन डियर 5039 2016 मॉडल 4,25,000 रुपये। न्यूलैंड 3630 सुपर 2013 मॉडल 4,25,000 रुपये। मैसी फ्रैक्शन 9500 2017 मॉडल 5,75,000 रुपये। सोनालिका DI 750 2014 मॉडल 3,55,000 रुपये। इंडो फार्म 3050 2008 मॉडल 2,25,000 रुपये। फार्म ट्रैक चैम्पियन 2011 मॉडल 3,25,000 रुपये। HMT 3511 1990 मॉडल है, 90,000 रुपये प्राइस है। अगर आपको वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताना कैसी थी। थैंक यू फ्रेंड्स।